Hello, dear my friends. Here I am again and welcome you to my AW Versatile TV. What I was talking, की बोलছিলাम यहाँ पे देखिए शाइनिंग इंडिया अंडर द सेंट्रल गवर्नमेंट, आत्मनिर्भर इंडिया, सेल्फ रिलायंट इंडिया अंडर मोदी गवर्नमेंट. What is the real situation of India? So look and realize yourself the truth, the reality I want to bring in front of you by this video. So let's watch. खाते हैं और का? मैंने खाने के लिए कुछ घर में नहीं है? नहीं है। तो मैंने भूख लगा हुआ है कस के? कस के दम भूख लगा है। अच्छा, कई दिन से ना खाए हो? अभी तो 4 रोज से ही खा रहे हैं, 5-6 रोज से नहीं खा रहे हैं। 4 दिन से ही खा रहे हो? अनाज उनाज कुछ नहीं है? कुछ नहीं, आटा चावल कुछ है ही नहीं है। बिहार तो बंदे कर दिया, बिहार तो बंदे करे हुए हैं। पूरा लॉकडाउन बंद, तक कमाएगा खाएगा सब कैसे? कुछ है भी नहीं। तो तुम लोग दिन भर यही करता है? हाँ जी, पकड़ते रहते हैं, आराम से खरीदते रहते हैं, बैंक पकड़ के खाते हैं। हाँ। क्या नाम हुआ? सन्नी कुमार है मेरा नाम। तब पढ़ा उढ़ा है कि ना तुम? हाँ पढ़ते हैं। तो अभी स्कूल बंद है? बंद है, तभी यही खाली खाए लगी? इसी ही सब खा रहे हैं। देख लिया ना, अब समझ लो भैया, समझ लो.